सर्दी जुकाम या फिर टॉन्सिल की समस्या, अगर बार बार ये आपके साथ भी हो रहा है या फिर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और उनको भी हो रहा है, तो आज मैं बता रही हूँ एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक्यूप्रेशर पॉइंट। इस पॉइंट को हम थायराइड पॉइंट भी कहते हैं। तो इस पॉइंट को इस तरह से प्रेस करें, अच्छे से इस तरह से प्रेस करें पूरे पॉइंट को। और ये बैक साइड में आप देख सकते हैं, इसे भी इस तरह से हल्के हल्के हाथों से प्रेस करें। छोटे बच्चे हो या फिर बड़े हो, किन्हीं को भी टॉन्सिल या सर्दी जुकाम की समस्या हो रही है, तो इस एक्यूप्रेशर से 100% उनको रिलीफ मिलेगा। और छोटे बच्चे को तो पूरी सर्दी में आप सीतोपलादी चूर्ण घी के साथ ज़रूर सेवन कराएं, इससे बच्चा बिल्कुल आपका स्वस्थ रहेगा। स्टे फिट, स्टे डिवाइन, बाय बाय।